तो अगर आपके मोबाइल में आवाज़ कम आ रहा है, आपका साउंड धीमे से बोल रहा है, तो आप उसको कैसे बढ़ा सकते हो, ठीक है ना। आप अपने साउंड की आवाज़ को कैसे बढ़ाओगे, मैं आपको 2 ट्रिक बताऊंगा। एक नहीं बताऊंगा, आपको 2 तरीके बताऊंगा और वो तरीके अलग अलग होंगे, आपकी आवाज़ को 400 गुना तेज़ कर देंगे, ठीक है। आपको बढ़ाना कैसे है, सेटिंग को कैसे समझना है, ध्यान से देखिएगा आप लोग। और अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया तो सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है, ताकि दोस्तों देखिए मैं दिखा पाऊँ आप लोगों के लिए कि आपको करना क्या है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों मैं साउंड वाली सेटिंग में आ जाता हूँ। यहाँ पर नोटिफिकेशन बार सिस्टम होता है, हमारे यहाँ पर साउंड एंड क्वालिटी एंड इफेक्ट होते हैं, ठीक है। सिंपल सा आपको इस पर आ जाना है, अलाउ कर देना है। अब देखिए इस पर होता क्या है, देखिए हमारा जो इक्वलाइजेशन है वो ना एक प्रकार से हमारा काफ़ी कम होता है, ठीक है। इससे क्या होता है, देखिए यहाँ पर रॉक है, नॉर्मल है, पॉप है, क्लासिक है। अगर आप चाहो तो इसको बढ़ा सकते हो, ठीक है। यहाँ पर मेरा 16 के 60, इसको मैं जैसे बढ़ा दूंगा तो कस्टम में आ जाएगा, ठीक है। इसको मैं रखूँगा तो ये नॉर्मल में है। अब जैसे ही दोस्तों मैं यहाँ पर क्लासिक पे कर दूंगा तो ऑटोमेटिक देखिए तेज़ हो जाएगा। अब देखिए होगा क्या, ठीक है ना, यह एक काफ़ी अच्छा आवाज़ बनाता है, ठीक है। यहाँ से मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ, मेरा जो है ना साउंड का सिस्टम जो है ना काफ़ी बेस्ट है। लेकिन फिर भी दोस्तों मैं आप लोगों को इस वीडियो में दिखाऊंगा कैसे आप अपनी आवाज़ को इनक्रीज करोगे, ठीक है। इससे थोड़ा आवाज़ इनक्रीज होगा, लेकिन साथ ही साथ में आपको करना क्या है, एक ऐप होता है, इसको आपको डाउनलोड करना है, जिसका नाम है दोस्तों वॉल्यूम बूस्टर, ठीक है। इसको हम क्लिक करेंगे और जैसे ही क्लिक करते हैं दोस्तों तो यहाँ पर देखिए लोडिंग एडवर्टाइजमेंट आ रहा है, कोई बात नहीं, ठीक है। अभी थोड़ा सा होने देते हैं। यहाँ पर दोस्तों देखिए ये ऐप ओपन होगा, मैं यहाँ से इसको ओपन करता हूँ तो सिंपल सा है, इसमें कोई ज़्यादा इंटरफेस नहीं है, ऐसे खुल जाता है आप लोगों के मोबाइल पे ही। अभी इसको ऐसे करके देखिए बूस्ट करना है, ठीक है। कितना आवाज़ को बूस्ट करना है, यहाँ से आप बढ़ाइएगा आवाज़ को। मैं देखिए बूस्ट कर रहा हूँ और ऐसे ऐसे करके देखिए ऐसे कर दूँगा तो 60-30 मैंने बूस्ट कर दिया है। हमारा वॉल्यूम भी हम पूरा 100% कर देते हैं। अब देखिए सेटिंग में जाएंगे, यहाँ पर सेटिंग में जाने के बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर दोनों को ऑन करके रखेंगे। अगर आपका ऑफ है तो इसको ऑन कर देना है। और इसके बाद दोस्तों अगर आप इसके आइकन को नहीं चाहते हो तो कोई बात नहीं, यहाँ पर बूस्टर के लिए आप देखिए हर प्रकार का, यहाँ पर जितना चाहे उतना प्रतिशत आप इसको वॉल्यूम को देखिए बढ़ा सकते हो। और काफ़ी अच्छा है दोस्तों, और बहुत सारे लोगों का यहाँ पर देखिए दोस्तों काफ़ी तरीके से यहाँ पर बढ़ जाता है वॉल्यूम। अब 100 पर कर दोगे तो काफ़ी तेज़ रहेगा दोस्तों आप लोगों का, लेकिन साउंड फटने की ज़्यादा चांसेस रहेंगे, इसलिए आप लोग 70 या 80 पे ही रखिएगा अपने साउंड को, ठीक है। अब चलिए मैं आप लोगों को इसके दिखा रहा हूँ आपको करना कैसे है।